We can begin, Harleen. Thanks. Welcome everyone to the fourth session of Satyagraha, jithe assi sare jehde is muhim farmer protest te Punjab te Haryana de border te lage hoye ne te apne apne thaavan to apni apni jagah to jive jive jud rahe ne ide naal te un sab ki hum yahan pe baatein sunte hain aur ye ek platform diya jata hai jahan pe sab discuss kar sake aur apni opinions ko aage la sake. So today we have with us Surmeet Mavi ji, jede ki, he was a prolific writer in the Punjabi cinema and he's also written a few famous movies in the Bollywood. So he's an editor of the one of its kind Trali Times, jehda ki ek bi-weekly newspaper hega jehda border se hi print kita ja reha hai. So Surmeet Mavi ji, welcome to the forum. Sat Sri Akal ji, and please to see apni gal hun agge rakho, this forum is all yours. थैंक यू सो मच जी. आप इदा करते हैं, वील दो तीन चीजें पहले डिस्कस कर लेने हैं. लेट अस एग्री ऑन टू थ्री थिंग्स. के वन, मॉडरेटर, थैंक यू फॉर लेटिंग मी पुट माय वर्ड्स एंड लेटिंग हेल्पिंग मी रेज आवर वॉइस टू थ्रू दिस प्लेटफॉर्म. सो वन मॉडरेटर शुड take the responsibility of muting everybody and unmute the speaker one by one. The jis jo bhi hum hand raise kar denge, raise hand option hota hai hamare paas Zoom meeting mein, to ek ek karke aur uske sath one moderator, I would request ke ek moderator uske sath sath questions hum apne raise hand ke sath chat mein likhte chale jayenge. Aapke ji right bottom mein chat ka option hoga. And I would like to keep this thing not as a session, as a dialogue. Correct. So difference of opinion is the beauty of democracy. So let us respect each other's individual opinion. So main topic, ab sab log agar sun rahe hain, to topic would be what I wanted to talk about is क्राइसिस ऑफ डेमोक्रेसी हिंदुस्तान में चल रहा है या नहीं चल रहा, इस पे डिस्कस करेंगे. क्या डेमोक्रेसी कितनी बची रह गई है. एंड मैं अपने दो तीन पॉइंट रख दूंगा. एंड अलोंग विद दैट, व्हाट हैज बीन द रोल ऑफ मेनस्ट्रीम मीडिया ड्यूरिंग दिस क्राइसिस. सो मैं छोटे से एक बात, मैं अपना टॉपिक पुट कर देता हूँ. राइट नाउ जिस किस्म में इंडिया द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी जिसे कहा जाता है, तो हेल्दी डेमोक्रेसी है या लार्जेस्ट है? लार्जेस्ट इन द सेंस है कि हम पॉपुलेशन वाइज लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है. बट व्हेन वी सी के कंट्रोलर ऑडिटर जनरल, कुछ एक चीजों की बात कर लेते हैं जो इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस होते हैं एक डेमोक्रेसी में. गवर्नमेंट का ऑडिट होता है सी ए जी, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल, उस पर सवाल उठ रहे हैं. वो एक प्राइवेट एजेंसी ऑडिट करती है सरकार का एक साल, जो भी वो फंड्स है, राइट. एंड देन देयर इज सम पीएम केयर्स फंड, द फंड रेज्ड विद पब्लिक मनी यूजिंग .gov.in इज एन ऑफिशियल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पोर्टल, एंड विद दैट एम्बलम, जो त्रिमूर्ति एम्बलम के साथ. एंड देन आरटीएम, आप कहते हैं ये पब्लिक फंड है, वी वोंट डिस्क्लोज, उसको भी प्राइवेट एजेंसी ऑडिट करती है. देन इलेक्शन कमीशन पे भी सवाल उठते हैं. उसके बाद जुडिशरी पे भी, जैसे प्रशांत भूषण कुणाल कामरा, हमारे जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया पे क्वेश्चंस आते हैं, तो इसका मतलब डेमोक्रेसी पे क्वेश्चंस उठ रहे हैं. एंड देन द फोर्थ पिलर, प्रेस. तो ये इस सब के अंदर, अब माय पॉइंट इज डेमोक्रेसी इज डाइंग. एक इस पे प्रोज एंड कॉन्स जिस हम सब लोग एक एक करके डिस्कस कर लेंगे, लेट्स हैव अ डायलॉग ऑन दिस. और उसमें मीडिया का रोल क्या रहा है, मेनस्ट्रीम मीडिया. सो हमें दैट मेनस्ट्रीम मीडिया इज कॉम्प्रोमाइज्ड और व्हाटएवर यू कॉल इट. सो दैट वाज माय पॉइंट एंड नाउ वी कैन डिस्कस, एनीबॉडी कैन हैव अ डायलॉग और पुट द पॉइंट्स. थैंक यू. May I please start? Yes, please, Mr. Mohan.
ਸਤਿਸ਼ਕਾਲ ਮਾਮੀ ਜੀ, ਇਟਸ ਰੀਲੀ ਰੀਲੀ ਐਨ ਆਨਰ ਟੂ ਹੈਵ ਯੂ ਹੇਅਰ। ਤੇ ਕੱਲ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਸੀਗਾ ਦੈਟ ਯੂ ਵਿਲ ਬੀ ਯੂ ਨੋ ਬੀ ਅ ਪਾਰਟ ਆਫ ਦ ਪੈਨਲ ਐਂਡ ਆਫ ਕੋਰਸ ਦ ਮੋਡਰੇਟਰ ਟੂਡੇ, ਸੋ ਇਟ ਰੀਲੀ ਇਜ਼ ਅ ਚਾਂਸ ਵੇਅਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸਰ, ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਆਈਟੀ ਬੀਜੇਪੀ ਆਈਟੀ ਸੈੱਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਆ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਕਈ ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਘੇਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਵੀ ਵੀਵ ਸੀਨ ਹਾਓ ਯੂ ਨੋ ਥਿੰਗਸ ਹੈਵ ਬੀਨ ਡਿਸਕ੍ਰੈਡਿਟਡ। ਕੋਈ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਫਾਰਮਰਸ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸੀ ਏ ਦਾ ਏਜੰਡਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਜਾਂ ਯੂ ਨੋ ਦੇ ਆਰ ਜਸਟ ਟੂ ਐਂਬੀਸ਼ੀਅਸ ਅਬਾਊਟ ਪੋਲੀਟੀਕਲ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ 'ਤੇ ਦੇ ਆਰ ਪਲੇਇੰਗ। ਬਟ ਮਾਈ ਕੁਐਸਚਨ ਇਜ਼ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ ਹੈ ਮੇਨ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਵਿਚ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਯੂ ਨੋ ਡਿਸਕ੍ਰੈਡਿਟਿੰਗ ਵਟ ਦਿਸ ਪਿਓਰ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਇਜ਼ ਅਬਾਊਟ। ਬਟ ਮਾਮੀ ਜੀ, ਹਾਓ ਡੂ ਵੀ ਇਨਸ਼ੋਰ ਕਿ ਯੂ ਨੋ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਸਮੋਕ ਵਿਦਆਊਟ ਫਾਇਰ, ਆਈ ਐਮ ਅ ਵੈਰੀ ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਪਰਸਨ ਇਨ ਦੈਟ ਸੈਂਸ, ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆਈ ਵੀ ਕਿਵੇਂ? ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਿਲਕੁਲ, ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕ ਫੇਕ, ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕ ਫੇਕ ਸਟੋਰੀ ਕੁੱਕ ਕਰਕੇ ਨੈਰੇਟਿਵ ਉੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਸਪਰੈਡ ਕਰਤਾ ਔਰ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮੀਡੀਆ ਚੈਨਲਸ ਨੇ ਮਤਲਬ ਉਹਨੂੰ ਬੈਕ ਟੂ ਬੈਕ ਟੈਲੀਕਾਸਟ ਕਰਤਾ, ਹਾਊ ਵਾਸ ਇਟ ਸੋ ਮੱਚ ਯੂ ਨੋ ਨਰਚਰਡ? ਆਲਰਾਈਟ, ਦੇਖੋ ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਦੀਆਂ ਦੋ ਡਾਇਮੈਂਸ਼ਨ ਇਹਦੇ ਡਾਇਨਾਮਿਕਸ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕੰਸਟੀਟਿਊਟ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੰਘ ਕਹਿ ਲਈਏ ਜੋ ਵੀ, ਉਹਦਾ ਦੇਖੋ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਇੱਕ ਸੇਮ ਪੈਟਰਨ ਤੇ ਹੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਇਸ ਮੂਵਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸਟੀਕਰ ਵੰਡੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਮੂਵਮੈਂਟ 'ਚ ਪਿੱਛੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸਟੀਕਰ ਵੰਡੇ, ਕਿਸੇ 'ਚ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਸਟੀਕਰ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਮੱਥਿਆਂ ਤੇ। ਤੋ ਲੇਬਲਿੰਗ, ਦੇਖੋ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਟ੍ਰੈਟੇਜੀ ਹੈ ਟੂ ਆਈਸੋਲੇਟ ਦ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟਰਸ, ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਰਰਿਸਟ ਕਹਿ ਕੇ ਆਈਸੋਲੇਟ ਕਰਤਾ ਜਾਵੇ, ਨੇਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਸੁਣੇ, ਪਬਲਿਕ ਓਪੀਨੀਅਨ ਨਾ ਬਣ ਪਵੇ, ਪੁਆਇੰਟ ਵਨ। ਦੂਜੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ, ਆਮ ਸੋ ਸੋਰੀ, ਮੈਂ ਆਪਾਂ ਹਿੰਦੀ ਜਾਂ ਇੰਗਲਿਸ਼, ਸੋ ਸੈਕਿੰਡ ਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਕਿ ਵਟ ਯੂ ਯੂ ਪੁੱਟ ਇਟ ਇਨ ਰਾਈਟ ਵਰਡਸ, ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਸਮੋਕ ਵਿਦਆਊਟ ਫਾਇਰ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਯੂ ਕੈਨੋਟ align or relate somebody's looks with some ideology. If somebody is wearing a dumala and if somebody is carrying anybody dumala and that mazi topi can be, if somebody is carrying his religious symbols which is our constitutional right in that secular country, you cannot label some person with namazi topi is Pakistani and then dumala and gatra sri sahab with khalistan. That's a pattern of isolating somebody, and you cannot call somebody carrying red flag that your Chinese agenda. So they are isolating, that is divide and rule pattern basically. This is the new addition of British policy of divide and rule. So I thought you samjhi gi, but when I come across like being informed about things, obviously we can't just put up an argument with somebody, you know, just bashing us up. We understand ki kuch zyada ambitious ho jande ne kuch cells, even including kisan cell ho sakda, koi bhi cell ho sakda, but sadi main motive hai ki assi validated information pahunchani sadi duty vaddi hai jehde vi masses nu assi educate karna chahunde ha. But oh masses to mainu jadon eh question aaya tha ki Prabhu, there is no smoke without fire, ਕੁਛ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਹੋਣਾ ਨਾ, ਕਿਸੇ ਸੈਕਟ 'ਚ ਕੁਛ ਤਾਂ ਚੱਲਿਆ ਹੋਣਾ ਨਾ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਚੱਕ ਲਈ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸਪਰੈਡ ਕਰਤਾ ਕਿ ਅੱਜ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਏਜੰਡਾ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਸੋ ਆਈ ਜਸਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਨੋ ਹਾਊ ਟੂ ਕੰਟਰੋਲ ਦਿਸ, ਲਾਈਕ ਦੇਰ ਕੁਡ ਬੀ ਸਮ ਪੀਪਲ ਹੂ ਮਸਟ ਬੀ ਯੂ ਨੋ ਪਲੇਇੰਗ ਸਮ ਰੋਲ। ਰਾਈਟ, ਅਗੇਨ ਦੇਰ ਕੈਨ ਨਾਟ ਬੀ ਸਮੋਕ ਵਿਦਆਊਟ ਫਾਇਰ, ਯੂ ਆਰ ਰਾਈਟ, ਬਟ ਉਹ ਫਾਇਰ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਕਹੂੰਗਾ, ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਕਹਿਣਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੰਮ ਹੈ, ਉਹ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆ ਕੇ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਤੇ ਖੁਦ ਹੀ ਥਾਂ ਇਹਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਲੇਬਲ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ, ਤੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ। ਤੇ ਫਿਰ ਸਰ ਮੀਡੀਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕੁਛ ਇਹਨੂੰ ਯੂ ਨੋ ਡਿਸਕਲੋਜ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿ ਦੇਖੋ ਜੀ ਆਹ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਤਾਂ ਆ ਕੇ ਨੈਰੇਟਿਵ ਬੁਣ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਨਿੱਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਲਗਾਉਂਦੇ ਨੇ ਭਜਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਐਨੀ ਏਜੰਸੀ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੈਲੀਡੇਟ ਕਰਕੇ ਐਕਸਪੋਜ਼ ਵੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਵੀ, ਵੀ ਆਹ ਦੇਖੋ ਆਹ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨੈਰੇਟਿਵ ਘੜਿਆ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਏਦਾਂ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੁਰਮੀਤ ਬਾਈ,
ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਭ ਨੂਰ ਜੀ ਨੂੰ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਆਪਾਂ ਟਿੱਕਰੀ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਜਾਂ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਬੰਦੇ ਫੜੇ ਸੀਗੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਫੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿਓ ਉੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਵੀ ਏਜੰਸੀਆਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਹਾਂਜੀ ਮਿਸਟਰ ਪ੍ਰਾਣ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕਈ ਜਣੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਬਿਕੋਜ਼ ਬਹੁਤ ਐਕਟਿਵਲੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਹਦਾ ਵੈਲਿਡੇਟਿਡ ਆਨਸਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਗੈਲੈਕਸੀ ਜੋ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਨਾ ਮੈਂ ਇਹ 29 ਜਾਂ 30 ਨਵੰਬਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਆਈ ਗੈਸ ਤੇ ਮੀ ਵਿਦ ਆਈ ਗੈਸ ਨਰਿੰਦਰ ਭਿੰਡਰ ਵੀ ਹੈ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਨੇੜਿਓਂ ਕੁਛ ਕੁੜੀਆਂ ਦਾ ਗਰੁੱਪ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੇ ਘੇਰਿਆ ਐਂਡ ਵਟ ਦੇ ਵਰ ਡੂਇੰਗ ਕਿ ਉਹ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਬਾਹਾਂ 'ਚ ਬਾਹਾਂ ਪਾ ਕੇ ਘੁੰਮਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਇਨਸਾਈਡ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਉਹ ਫਿਰ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਟਰਾਲੀਆਂ 'ਚ ਵੜ ਕੇ ਇਨਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ਿੰਗ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਫੋਟੋਜ਼ ਕਲਿੱਕ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਤੇ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੇਰ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੱਥ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬਹੁਤ ਡਿਸਪਲਿਨ 'ਚ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ ਵੀ ਕੌਣ ਨੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਆਖਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਵਿਗਾੜ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਾਨੂੰ ਥਾਣੇ ਛੱਡਿਓ ਤੋਂ ਜੇ ਏਜੰਸੀਆਂ ਇਹ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਤੇ ਹੋਰ ਬੜਾ ਕੁਛ ਕਰ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਨਿਤ ਨਵੀਂ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀ ਆ ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਮੋਰਚੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬੜੇ ਡਿਸਿਪਲਿਨ ਨੇ ਅਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਅਨੁਸ਼ਾਸਨ ਤੇ ਏਕਤਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਤਾਕਤ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਨ ਆਫ ਦ ਮੋਸਟ ਡਿਸਿਪਲਿਨਡ ਯੂਥਫੁਲ ਤੇ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਹਿਸਟਰੀ 'ਚ ਇੱਦਾਂ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਹੋਇਆ ਉੱਥੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਐਜ਼ ਅ ਫੀਮੇਲ ਵੈਨ ਆਈ ਵੈਂਟ ਦੇਰ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਦ ਸੇਫੈਸਟ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਦਰ ਨਾਲ ਗਈ ਸੀ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਉੱਧਰ ਵੀ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਸਿਕਿਓਰ ਪਲੇਸ ਟੂ ਬੀ ਆਨੈਸਟ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਹੈਗਾ ਤੇ ਜੋ ਲੋਕ ਸਟੋਰੀਆਂ ਘੜ ਰਹੇ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੁਜੈਸਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋਗੇ ਫੋਰ ਪੀਪਲ ਲਾਈਕ ਮੀ ਐਂਡ ਮਾਈ ਅਦਰ ਫਰੈਂਡਸ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰ ਸਕਣ ਲਾਈਕ ਹਾਊ ਟੂ ਫਿਲਟਰ ਇਟ ਆਊਟ ਇਨ ਲੇਮੈਨਸ ਟਰਮ ਪ੍ਰਭਨੂਰ ਦੇਖੋ ਜਸਟ ਟੂ ਸਟੇ ਫੋਕਸਡ ਔਨ ਆਰ ਟੂਡੇਜ਼ ਟੌਪਿਕ ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਵੀ ਉਹੀ ਹੈ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਰੋਲ ਕੀ ਹੈ ਮੀਡੀਆ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਗਲਤ ਖਬਰ ਪਹੁੰਚਾ ਰਿਹਾ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਹੋ ਰਿਹਾ ਈਵਨ ਹਲ ਦੇਖੋ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸਾਡਾ ਮੀਡੀਆ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਠੀ ਭਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ ਹਨਾ ਗੈਲੈਕਸੀ ਮੈਂ ਪੰਜਾਂ ਮਤਲਬ ਆਈ ਕੀਪ ਔਨ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਅਰਾਊਂਡ ਆਲ 5 ਮੋਰਚਾਸ ਐਂਡ ਦੇ ਆਰ 2-3 ਸਮਾਲ ਮੋਰਚਾ ਜਿਵੇਂ ਚਿੱਲਾ ਬਾਰਡਰ ਧਾਨਸਾ ਤੋ ਪਾਂਚੋਂ ਮੋਰਚੋਂ ਮੈਂ ਕਿਆ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਕਾ ਕਿਸਾਨ ਹੈ तो पहले एक फॉल्स नैरेटिव दिया जा रहा था कि पंजाब के मुट्ठी भर किसान हैं और उसके बाद हरियाणा सरकार ने कॉन्ग्रेचुलेट किया हरियाणा के किसानों को ऑन मीडिया के उन्होंने इस आंदोलन में भाग नहीं लिया तो जो बीजेपी के लोग SYL एक नया एजेंडा सेटिंग करने के लिए ताकि लोगों का ध्यान हिल जाए SYL तो हरियाणा के किसानों ने उन्हें वहां से भगा दिया तो कहां क्या बधाई दे रहे थे आप आज उनका नैरेटिव बदल गया कि दो स्टेट्स के मुट्ठी भर किसान क्यों कर रहे हैं अब एक से दो पे आ गए हैं तो आगे 15-20-30 स्टेट्स पे भी आएंगे ना देखिए आप राजस्थान जैसे राजस्थान में शाहजहांपुर या धारूहेड़ा में राजस्थान महाराष्ट्र तमिलनाडु कर्नाटक केरल ऐसे किसान है पलवल में मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश और राजस्थान का जो वो वाला साइड है वहां के हैं यूपी में उत्तराखंड गाजीपुर मोर्चे पे उत्तराखंड उत्तर प्रदेश और जो वेस्टर्न साइड से जितने कनेक्टेड हैं बिहार तो देश के किसान का एक को वहां तक मीडिया में जो हमारा आज का टॉपिक है कि रोल क्या है हमारे मेनस्ट्रीम मीडिया का देयर आर ट्रेसेस दैट कैन बी प्रूव्ड के किस किस चैनल में कितना शेयर किस पार्टी का है फेसबुक में कितना शेयर अंबानी ने अभी दे आर स्टेक होल्डर्स तो दैट इज उनका रोल क्या इसमें तो जो मीडिया पे कहा जा रहा है वो कभी अब देखिए खालिस्तानी भी कह रहे हैं नक्सली भी कह रहे हैं जो दो अलग अलग अपोजिट एक्सट्रीम अपोजिट ओपोनेंट आइडियोलॉजीज है तो एक चीज तो डिसाइड कीजिए ना कि हमें भी तो पता चले हम खालिस्तानी है कि नक्सली है ना, एक बात बताइए सो व्हेन आई वाज रीडिंग अबाउट द न्यूज शुरू में लास्ट मंथ में हमने कई सारे वीडियोस और फोटोग्राफ्स वायरल हुए थे बॉर्डर से वेयर वी कुड सी कि ये कितने पीसफुल तरीके से प्रोटेस्ट ली जा रही थी
पहले तो जो शंभू पे बॉर्डर पे हॉस्टिलिटी फेस करी गई, दैट इज आई थिंक व्हेन इट टुक अ वायलेंट टर्न एंड दैट इज हाउ इट वाज रिपोर्टेड इन द मीडिया, बट इट वाज वेरी क्लियरली शन कि ए वायलेंस प्रोटेस्टर्स दे वालों नहीं सी, उन्हां दे कट नूं दबण दे सी। ठीक है, देन वी सॉ वीडियोज एंड पिक्चर्स गेटिंग वायरल फ्रॉम सम प्लेसेस इन चंडीगढ़ जिसपे लाठीचार्ज लाया, बट वी कुड सी द पीपल यू नो जेडे उसे प्रोटेस्ट कर रहे थे वो आप अगे आके हाथ जोड़ के खड़े नहीं। Like these were the pictures that were covered by BBC India and BBC World. And so the picture that has gone out was that a protesters bahut peacefully and bade responsibly kar rahe hain. Now the picture being shown in the national media that we see where there's a lot of hostility and violence being reported. And then I see it being, you know, taken up by all the parallel media like main Wire, Scroll, ठीक है BBC World, ਅਸੀਂ ਇੰਨਾ ਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹਦੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਬਿਲਕੁਲ ਡਿਫਰੈਂਟ ਐਂਗਲ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। Mint and Reuters, why is there this stark difference between the two kind of responsible reporting? See, have you guys who are watching all this thing, these things happening on national media, has anybody seen the tear gas, heavy tear gas shelling in the night on people, and those shells are expired? That is, tear gas is called CS gas. So scientifically speaking, that is not gas, it's something else, and it can do temporary effects at tears and itching, but permanent lasting effects can be permanent blindness and hemorrhages and miscarriages, and those all tear gas shells were expired, and only Reuters have reported it, and national media pe to kisi ne dikhaya hi nahi wo. To aap samajh sakte hain media ka role kya raha isme. Mere paas videos hai raat mein, I guess galaxy can throw some more light. I had been at Ghazipur that day. To Dharuheda mein wo, I guess 200-300 galaxy दस सकते हो? हाँ जी भाई जी, उस दिन 200 तो 300 आंसू गैस दे गोले छड़े गए, मैं कल ही ते वो मोस्टली सारे जिन्ने अपने हाथ लगे सारे एक्सपायर्ड सी, एक्सपायर डेट दे सी, ते एक्सपायर भी मतलब बहुत लेट हुए, ज्यादा टाइम दे हुए सी। ते एक होर गल भाई, जिहड़े फायर जिहड़े अपने हुंदे ना ये आंसू गैस दे गोले, ये धुआं करन वास्ते हुंदे आ, धुआं करने के लिए होते, ना कि हिट करने के लिए होते। यो जे जो छोड़े गए ना आंसू गैस के गोले, ये हिट करने के लिए छोड़े गए हैं, एकदम से उनको सीधा करके छोड़े गए। आपने देखा होगा भी जब भी आंसू गैस के गोले छोड़े जाते हैं तो उसकी गन का मुंह ऊपर को करके छोड़ा जाता है, ताकि ऊपर को जाए और नीचे गिर जाए, कहीं भी गिर जाए वो धुआं करेगा। लेकिन मैं आपको पिक्चर भेज दूंगा, यहाँ पर एक पिक्चर है उसमें सीधे फायर किए जा रहे हैं ताकि ये उनको हिट करें। तो आप इससे इनकी मंशा समझ सकते हो, इनकी मंशा क्या थी, इनकी मंशा थी भी कुछ इनका नुकसान हो। और दूसरी बात जो मावी भाई ने कही है कि मीडिया, वहां पर भी एक भी मीडिया का पर्सन नहीं था, एक कोई भी मीडिया वाला नहीं आया। एक मेरा मित्र था, मावी भाई जानते हैं, प्रशांत भाई साहब जो बॉम्बे से है, फोटोग्राफर है, सिर्फ वो ही था। मेरी उससे बात हुई, वो बोल रहा है कि मेरे पास जो फोटोज हैं ये एक्सक्लूसिव हैं, ये किसी के पास भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कोई मीडिया वाला नहीं आया। तो आप सोच सकते हैं कि राजधानी के पास इतना नजदीक कुछ 200-300 आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं, और मेन स्ट्रीम मीडिया या कोई भी मीडिया नहीं दिखा रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि एमरजेंसी जैसे हालात हैं यहाँ पर, जो सरकार चाहती है, जो गवर्नमेंट चाहती है, वही टीवी पर दिखाया जाता है। यहाँ पर कोई ना कोई नया मिर्च मसाले वाला न्यूज दिए जाती हैं, और जो वास्तव में जो ग्राउंड पर जो हो रहा है वो नहीं दिखाया जा रहा। मैं एक पॉइंट ऐड करना चाहूंगा कि हम लोग जहां बैठे हुए हैं, हम कोशिश करनी पड़ती है हमको कि जितने मीडिया पर्सन हमें जानते हैं, लाइक वी हैव मेड सम ग्रुप्स, हम उसमें वो फोटोज और वीडियो क्लिप्स भी always keep on discussing within ourselves, कि हम एक लूप में रहते हैं, कि वो वीडियोस एक जगह पे शेयर करते हैं, जिसको हमने कहा गया कि इसमें कॉपीराइट नहीं होगा, यू कैन यूज इट।
तो हमें राइट ऑफ वी आर प्रोटेस्टर्स हमें रिपोर्ट करना पड़ रहा है लाइक इन कॉन्टेक्स्ट विद नॉट ओनली इन कॉन्टेक्स्ट ट्रॉली टाइम्स हम सभी लोगों बाकी मीडिया पर्संस को हमें भेजना पड़ता है. आप देखिए इतनी बड़ी शेलिंग जो इतना बड़ा ह्यूमन राइट वायोलेशन ये यूनिसेफ अभी कुछ नहीं कर रहा है WHO का मैटर है ये कि एक्सपायर्ड सीएस गैस शेल्स फायर किए गए एंड लाइक गैलेक्सीज टेलिंग सीधे फायर किए गए हैं जैसे मशीन गन एम्ड एट पीपल उस तरह से फायर किए गए हैं. वो नहीं तो नॉर्मली क्या था रॉयटर्स की एक फोटो है गन में नीचे की तरफ नहीं तो अदरवाइज वो कैसे शेयर किए जाते हैं पॉइंटिंग टुवर्ड्स स्काई ऐसे गिराए जाते सीधे फायर किया रॉयटर्स ने एक फोटो दिखाया. लेकिन रॉयटर्स का फोटो क्या झूठ है बाकी मीडिया पे क्यों नहीं है वो. सो दिस इज द रोल ऑफ मीडिया. शर्मनाक बात है. आई थिंक मावी जी आपने एक बहुत अच्छा मुद्दा सामने लाके दिया है कि जो डिसमिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन हो रही है जो मास आउटरीच के पास इंफॉर्मेशन जा रही है. देखिए अब आम नागरिक को भी नहीं कह सकते कि उसकी कि वो क्यों नहीं इस मुद्दे को समझ पा रहे बिकॉज उनके जो इन्फॉर्मेशन ही पहुंचाई जा रही है वो भी पूरा सच नहीं है. इट्स वेरी शेडेड. नाउ आई अंडरस्टैंड एक्चुअली हमारे नेशनल मीडिया के ऊपर अगर आप देखें वी हैव अ लॉट ऑफ इंटरनेशनल सपोर्ट. बहुत सारे मेजर मीडिया हाउसेज हैं जो इस चीज के लिए उनको ओपनली क्रिटिक कर रहे हैं एंड जो ये माइक्रो ब्लॉगिंग और ये दूसरे पैरेलल मीडिया फोरम्स हैं जिसपे बहुत एक्टिवली हमारे यहाँ के पंजाबीज और यूथ और फार्मर कम्युनिटी से जुड़े हुए जो इनके लिए थोड़ा सिंपथी फील करते हैं या फिर जो सच बाहर पहुँचाना चाहते हैं वो अपना रेगुलर बेसिस पे दे आर टॉकिंग आउट अ लॉट ऑफ पीसेस इन डिफरेंट फॉर्म्स एंड मीडिएटर्स मीडियम बट इनका आउटरीच इज वेरी लिमिटेड. And I think this is the main problem that is happening because they have a very limited audience and they can reach out to very limited people who specifically go looking for them. As a general Indian or as a general person who does not know what's happening, this is what is coming through. They have this whole protest era, which is very violent. India makes time. Kuch, you know, this is not the time to go maybe. But how do you think we should rectify this? Ye hum कैसे फोरम बढ़ाए मतलब इंटरनेशनल मीडिया में आवाज जा रही है. बीबीसी ने इतनी सारी डॉक्यूमेंट्रीज बना दी है. वायर एंड स्क्रॉल पे वी सी सो मेनी थिंग्स कमिंग अप. हाउ डू वी गेट द इंडियन मीडिया टू लिसन. हाउ डू वी मेक देम ऑन यू नो ऑन दिस पेज. हरलीन आई वुड रादर लाइक आई सेड बिफोर वी स्टार्टेड कि दैट वुड बी मोर यूजफुल थिंग वुड बी इफ वी गेट नाउ क्वेश्चन आंसर्स क्वेश्चंस एंड आंसर्स. सो इफ एनीबडी कैन आस्क एनीथिंग वी आर हियर एट ग्राउंड मी एंड आई गेस नरेंद्र सो पीपल फ्रॉम मोर्चास वुड आंसर एंड सो टॉपिक वुड बी रोल ऑफ मेनस्ट्रीम मीडिया ड्यूरिंग दिस क्राइसिस ऑफ डेमोक्रेसी इन इंडिया. तो अभी अगर रादर देन कि मैं कुछ बोलूं मैंने जितना हम लोगों ने मैं गैलेक्सी हमें बोलना था बोल दिया. अब इसमें क्वेश्चन है अगर किसी के इनको इन्फॉर्मेशन वहां से मिल रही है टेलीविजन से आप क्या देख रहे हैं और हम यहाँ पे क्या हो रहा है उसका डिफरेंस समझने की कोशिश के लिए आई गेस हम क्वेश्चन पूछ लेते हैं. Sir, I think there's already a question in the chat box. Yeah, so we have... Which says that the right-wing media is saying that secularism has destroyed India with an agenda that they're targeting all minorities of India. So basically what they're trying to say, the whole protest sites, Tikri, Singhu, which have like become now the crucial battlegrounds for protests, you know, and we see that kind of universal brotherhood and secular principle of secularism where everybody is equal, people from all religions are coming and serving. This is basically pricking them. Ko bahut ye bardasht nahi ho raha ki itni zyada unity jo hai. So they're trying tooth and nail, they're fighting tooth and nail, basically, that isko secularism ki... जो रिस्पेक्ट है जो कॉन्स्टिट्यूशनल वी ओ एन कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी यू नो एज सिटीजंस टू मेंटेन टू प्रैक्टिस दिस प्रिंसिपल ऑफ सेक्युलरिज्म इज समथिंग दैट दे वांट टू वाइप अवे कंप्लीटली. सो व्हाट आर योर टेक ऑन इट एंड आई नो फॉर अ फैक्ट
that ground reality is something that is upholding secularism in the harshest of the circumstances. So is pe aapka kya take hai to the right wing media, because I think this is what the question is trying, like this is what the question needs. Actually I don't know whether it should be right wing media or Godi media or in like whatever you call it, but that mainstream media jo dikha raha hai hame usme kya hai ki dekhiye kabhi aap aisa theek nahi hai ki ek koi protest karne aata hai to aapko aap usko bangladeshi keh de bangladesh chale jao, kisi ko aap keh do pakistan chale jao, किसी प्रोटेस्टर को अगर वो लेफ्ट विंग की बात करता तो तुम्हारा चीन का एजेंडा है. तो दिस इज अबाउट, देखिए उसके टैक्टिक्स हैं स्टेट के कि आइसोलेट करके रखना, डिवाइड करके रखना, उसको क्लासेस में बांट के रखना, डिवाइड करके रखना. तो अब इसके सिवाय आपको क्या लगता है वो बताइए. मैंने मेरा ये जवाब था सिमरन, तुसी दसो ये ही नहीं हो रहा. सेकुलरिज्म हैज बीन डिस्ट्रॉयड इंडिया, मतलब जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की प्रीएम्बल की शुरू की कुछ लाइंस हैं कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा, इट वुड बी अ फेडरेशन ऑफ स्टेट्स लाइक यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, सो दैट इज यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ इंडिया. आई थिंक सो द लास्ट रिमेनिंग स्ट्रेंथ दैट इज रिमेनिंग इन द कंट्री इज समथिंग दैट सिंघु एंड टिकरी बॉर्डर इज टेकिंग फॉरवर्ड, व्हिच इज टू लाइक मेक सेकुलरिज्म सर्वाइव एंड मेक पीपल बिलीव दैट रिवाइव, मतलब वो फेथ जो रिवाइव करना है. So I just wanted to know that this is basically a fight to keep secularism alive. And I think that is an answer to this false media narrative that is being peddled out. Ki nahi yahan par to, you know, all sorts of baseless allegations. And if they cannot break our unity, they are trying to hamara vishwas khatam karna chahte hain wo secularism. Mere hisab se wo hai. See, hamara ek purana nara hua karta tha jo shayad hum bhul gaye pichle kuch saal se. यूनिटी इन डाइवर्सिटी, तो अनेकता में एकता. तो आप देखिए अभी क्या हम अनेकता से एकता नहीं होगी सभी मोर्चों पे ड्यूरिंग दिस प्रोटेस्ट. पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, तमिलनाडु, कर्नाटक, वी कीप ऑन वी रिसीव कॉल्स फ्रॉम इवन आई रिसीव्ड अ कॉल टुडे फ्रॉम सिलीगुड़ी टू सम somebody asked me to ke hum log kya trolley times ko bangla mein translate karke publish karwa sakte hain. To trolley times main, it's not self glorification, but lekin trolley times pe logo ka trust isliye ban raha hai ki morche ke andar ki baat ho rahi hai, isme trolley times kya. To hum welcome, we are happy ke abhi is morche ke teen akhbar ho chuke hain, trolley times, kisan trolley times and morcha. तो एंड तवलीन सिंह रोट के व्हेन पीपल हैव स्टॉप्ड टॉकिंग टू गोदी मीडिया एंड द फार्मर्स हैड टू पब्लिश देयर ओन न्यूज़पेपर, व्हाट हैज बीन लेफ्ट टू बी सेड. शर्म की बात है. तो ये क्लासेस में बांट देना, तो ये तो ब्रिटिश ही नहीं है, हमेशा से जो रूलर हमेशा चाहता है कि जनता बटी रहे. तो आई डोंट थिंक, अब इसके बाद इसके आगे को मैंने सवाल का जवाब दे दिया है. नहीं, कोई भी सवाल आप कर सकते हैं किसी को भी करना. मावी जी, आई नो अगेन वी ब्रिंग इट टू यू बिकॉज़ तू सानू डायरेक्टली मिथ्स बर्स्ट कर सकदे हो, इत्थे बैठे साडी हेल्प कर सकदे हो. सो देयर वाज अनदर क्वेश्चन व्हिच हैज बीन आस्क्ड टू मी, भी तुसी उत्थे जाके आए हो जी, तुसी देखिया ही है कि स्टार्टिंग तो फार्मर्स नू पहला पंजाब वालियां नू प्रॉब्लम हुई सी, फिर हौली हौली हरियाणे दे जुड़ गए, फिर यूपी आ गया, फिर राजस्थान आ गया. हुण कहिंदे भी ये सारिआं नू कहिंदे रहिंदे ने भी हाँ ये मीडिया भी मोदी जी ने अपने टाइम ते पूरी मीडिया दे थ्रू अपने आप की जित दिखाती है. ये भी तो इदां ही ग्लोरीफाई कर रहे ने, मतलब तो इन्हां दा सिर्फ फार्म बिल्स तक ही है ते सैकुलरिज्म दे एजेंडे ये सारा कुछ लैके आ रहे हैं. सो ऑब्वियसली सम पीपल आर नॉट रियली डाइजेस्टिंग द फैक्ट दैट कि असी इन्ने इनफॉर्म्ड होके अगे आए हैं, एक फार्मर तो एक्सपैक्ट ही कर रहे थे. बट हाउ डू यू वॉन्ट टू आंसर सच अ क्रिटिक कि फार्मर्स इस बार सिर्फ अपने सैल्फिश मोटिव लिए आए ने, अगे इन्ने इशूज हुए ने तद ये फार्मर्स उठ के क्यों नहीं आए. इक्कीसी फॉर्म बिल्स दे ना इम्प्लीकेशन देख लीजिए
कि दीज थ्री बिल्स एंड आउट ऑफ दीज वन इज एन अमेंडमेंट टू एन ऑलरेडी एग्जिस्टिंग लॉ 1955 है ना. हाँ जी. तो फॉर्म बिल्स एक्चुअली इफेक्ट ही सब तो ज्यादा पंजाब हरियाणा ते वेस्टर्न यूपी नू कर देने जिथे एमएसपी ते मंडियां एग्जिस्ट कर दियां सी जिन्हां नू बहुत ज्यादा इफेक्ट कर दे. तो उन्होंने प्रोटेस्ट किया लेकिन देखो जिथे जिहड़ा फॉर्म बिल्स पास मतलब ए ऑर्डिनेंसेस लागू इंप्लीमेंटेशन च आ जाण तो बाद जो हशर पंजाब हरियाणा दा होएगा वो ऑलरेडी बिहार च या बाकी सारे स्टेट्स च हैगा. तो उदे लिए आया लेकिन हुण तुसीं देखो बाकी सारियां स्टेट्स जे जे पंजाब हरियाणा यूपी दे किसान गलत हुंदे ते बाकी सारियां स्टेट्स क्यों साथ दे रही हैं. नहीं सर कोई पुछदे ने कि अज तो पंजाब ते गल आ गई फिर वो बोल पिया पर जदों होर स्टेट्स ते प्रॉब्लम चलो यूपी च भी तुसीं कह रहे हो पहला सीगी सारे किते सीगी उदों वो नहीं खड़े हुए भी अज वो दिखा रहे ने भी देखो असीं इन्ने चंगे आ असीं सब नूं सैक्युलर करता असीं सारे मुस्लिम इकट्ठे हो गए असीं सारे हो गए भी अपने मतलब नूं सारे इकट्ठे हो गए पर जो लेकिन साडे तो पहला गलतियां हुई अज सुधार लिया तमिलनाडु दे किसान केरल दे किसान प्रोटेस्ट कर रहे सीगे ते सारे वक्रे वक्रे प्रोटेस्ट करन करके नहीं सफल हो पा रहे से असीं उन्हां ही गलतियां तो सिखिया के वी शुड यूनाइट. तो असीं गलती तो सिखिया ऐसी गलती हो जान च कोई गलती नहीं है गलती तो जे असि सीख लईए हुण असि सीख लिया सो असि अपनी गलतियां ते हां जी डेफिनेटली सर साडी शायद हां जी सर हां जी रमन जी ओ कहंदे हुंदे ना जबे तीर लागे तो बे रुक जाग्यो. हां जी हुण सानू सीधा हिट कीता है आप जागे और मैं जी तुम दस दियां एक जेड़ा ये बिल है ना ये बिल सारों पहला तां हिट कर रिया ਜਿਹੜੇ ਬਾਣੀ ਹੈ ਜੋ ਆਰਤੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਹਿੱਟ ਕਰ ਰਿਹਾ. ਮੋਦੀ ਜੀ ਆਪਦੇ ਬਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵਿਚੋਲੀਏ ਖਤਮ ਕਰਨੀ ਆ ਜਦੋਂ ਕਿ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਟ ਵੋਟਰ ਹੈ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ. ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਨੰਬਰ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਪਰ ਜਦੋਂ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਨੰਬਰ ਆਊਗਾ ਨਾ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਜਨਤਾ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਹਿਰੀ ਜਨਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੰਬਰ ਵੀ ਲਿਖੂਗਾ ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਸਿਸਟਮ ਕਿਵੇਂ ਬਣੂਗਾ. ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕਣਕ ਹੈਗੀ ਆ 1925 ਰੁਪਏ ਵਿਕ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਰੇਟ ਤੇ ਤੇ ਮੈਂ ਵੇਚ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਖਰਚਾ ਹੋਰ ਪਾ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਉਹਨੂੰ 1925 ਤੋਂ ਜਾਂ ਕਿੱਥੇ ਹੀ ਵੇਚ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕੋਈ 100 ਰੁਪਏ ਵੱਧ ਮਹਿੰਗੀ ਵੇਚ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਮੰਨ ਲਓ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਜੂਗੀ 2000 ਰੁਪਏ ਮਿਲ ਜੂਗੀ. ਆ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਇਕੱਲੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਪਲੇਅਰ ਰਹਿ ਗਏ ਤੇ ਮੰਡੀਕਰਨ ਨਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਤਾਂ 1000 ਰੁਪਏ ਲੈਣਗੇ ਕੰਮ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨਾ ਉਹ ਬੜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ. ਸਭ ਤੋਂ ਵਾਈਟਲ ਉਹੀ ਹੈ ਕਿ ਫਾਰਮਰਸ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਓਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਨਾਨ ਫਾਰਮਰ ਦਾ. ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਬਿੱਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਫਾਰਮਰ ਕੈਨ ਸਟੋਰ ਟਿਲ ਹੀ ਗੈਟਸ ਦਾ ਰਾਈਟ ਪ੍ਰਾਈਸ. ਇਹਨੂੰ ਦੂਜੇ ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਕਹੀਏ ਵੀ ਮਹਿੰਗੇ ਮੁੱਲ ਵੇਚਣ ਤੱਕ ਉਹ ਸਟੋਰ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਸਕਦਾ ਤੇ ਫਾਰਮਰ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਖਾਣ ਜੋਗੇ ਦਾਣੇ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਖਾਣੇ ਕੇ ਲਈ ਤਾਂ ਫੂਡ ਗ੍ਰੇਨ ਸੇ ਰੱਖਦਾ ਹੀ ਨਾ ਆਪਣੀ ਫਸਲ ਮੇ ਸੇ ਆਪਣੀ ਕ੍ਰੋਪ ਮੇ ਸੇ. ਜੋ ਲੋਕ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਖਰੀਦ ਕੇ ਖਾਤੇ ਹੈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਨਕਾ ਮਸਲਾ ਹੈ. ਨੰਬਰ ਦੋ ਇਟਸ ਅਬਾਊਟ ਫੂਡ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ.
सरकारी एजेंसी अगर फूड ग्रेन्स नहीं खरीदेगी तो जो बिलो पॉवर्टी लाइन पुअर क्लास को सब्सिडाइज्ड राशन कहां से मिलेगा, तो इसकी इम्प्लीकेशंस तो बहुत है। और अगर आप कह रहे हैं बिचौलिए ऐसा नहीं है, ये लोग सूदखोर बनिए नहीं है 1947 से 55 तक के, दे आर लाइसेंस्ड कमीशन एजेंट्स विच फॉल अंडर सब एंड दे फॉलो सम रूल्स मेड बाय लॉ, रूल ऑफ लॉज। ऐसे तो अब देखिए आप बिचौलिए कहना शुरू कर दो, हमारे यहाँ पे मतलब हमारे ग्रुप में कुछ एडवोकेट्स भी होंगे, मेरा आपका प्रभु मेरा और आपका झगड़ा हो जाता है, एक कोई आपके साथ गवाह है एक मेरे साथ गवाह, हम जज को कहेंगे जी मैं सुनाता हूँ, ये गवाहों को सुनो ये सबूत दे देते हैं, तो वकील का हमें क्या काम है। टीचर्स बिचौलिए नहीं है, हम बच्चों को होमवर्क करवाते हैं तो स्कूल साल में एक बार हमें बुक्स दे दें और बोले बच्चों को पढ़ा के साल भर पेपर, ये बिचौलिए का ये सब तो मसले ही नहीं है। ये अगर लिफाफा अच्छा नहीं होता तो कैसे हमें अच्छा अच्छे लिफाफे में बुरी चीज लाए है ना, शुगर कोटिंग है, ड्राफ्टिंग तो हमेशा ही सही की जाएगी ना। झूठ को बोलने के लिए अच्छे शब्द प्रयोग जरूरी होते हैं, तो कितने में है मतलब की जो उपभोक्ता है जिन्हें साल से साल मुल लगी खानी है ओरी खुले आम लुट होगी, कोई रोकने वाला भी नहीं होगा। लाइक वी डिस्कस यस्टरडे एसेंशियल कमोडिटीज, जैसे ड्यूरिंग दिस कोरोना COVID-19 सिचुएशन मास्क एंड सैनिटाइजर एसेंशियल कमोडिटीज हैं, आप एक नंबर से ज्यादा स्टोर नहीं कर सकते। तो ये जो एक मास्क एंड सैनिटाइजर थोड़े टाइम के लिए टेम्परेरली एसेंशियल कमोडिटीज हैं, लेकिन फूड ग्रेन्स और ऑयल सीड्स ये सब चीजें तो हमेशा ही, भूख तो सारी दुनिया जब तक कायम है तब तक लगेगी ना, तो एसेंशियल कमोडिटीज को कैसे स्टोर करके महंगा किया जा सकता है ये बिल। तो इस बिल को समझने के लिए बट आई अगेन रिपीट कि हम लेट अस बी फोकस्ड ऑन द पॉइंट कि ये सब हो रहा है डेमोक्रेसी में, डेमोक्रेसी का क्राइसिस है या नहीं है इसको डिस्कस करें, क्या डेमोक्रेसी कितनी बची रह गई है हिंदुस्तान में, और अगर उस डेमोक्रेसी इज बीइंग कॉम्प्रोमाइज्ड या डेमोक्रेसी इज डाइंग और बीइंग वीकेंड, तो उसमें मीडिया का रोल, जो फोर्थ पिलर है डेमोक्रेसी का, उसका क्या रोल है। तो दैट्स माय पॉइंट फॉर टुडेज सेशन। डेफिनेटली मीडिया हैज प्लेड वेरी डिल्यूटेड रोल, एज यू नो इन्होंने बहुत ट्रिविलाइज्ड वे इन्होंने प्रोटेस्ट नु इनिशिएट करके दिखाया सी, तो नो डाउट तुसी सारे ने अगे आके बहुत ही ज्यादा क्लियर इंटेंशंस नाल बिल्कुल फोकस रख के रेलेवेंस रख के बार बार ये चीज दोहरा के टीवी ते रखी है, विच इज रियली लॉडेबल। यू नो आई थिंक एक आम फार्मर भी, मैं जो उत्थे बॉर्डर सी तो जिन्हों शायद ये बिलों बारे भी नहीं पता सी ना, उन्हों इन्ना पक्का पता सी भी असीं रद्द करा के जाने तो असीं इत्थों जाना तो साढ़े ना माड़ा हो रहा है, इन्ना ही बहुत है मेरे ख्याल इन्ना ही बहुत सी कि उत्थे लोगों नू ये भी पता सी। बट सर आप हूँ ये चीज़ मीडिया के थ्रू ठीक है, लेट्स टेक अनदर वे, हाउ डू वी ब्रिंग दिस आउट टू द कंज्यूमर जिन्हों बहुत हद तक ये सैल्फिश प्रोटेस्ट लगता है या एक बहुत ही मिसलीडिंग प्रोटेस्ट लगता है, ये आप उत्थे तक किवें पहुंचाइए। ये मीडिया तो कर गया, उन्होंने तो अपना रोल करता, पर आप फिर अपना रोल किवें इनू सैट करिए। अंकित has raised hand, अंकित इसके बाद आप बोलिएगा, अभी के लिए मैं बोल रहा हूँ, अब हमारे पास रास्ता है नहीं है ना, कितना रास्ता है, एक ट्रॉली टाइम्स एक छोटी सी एक चीज है, और जैसे ये फोरम्स हैं, और एक पैरेलल इंडिपेंडेंट जो पहले भी बात हुई थी ना कि आई थिंक यू ओनली टेल रीच कम है ना, सॉरी आई गेस सिमरन सेड रीच, छोटी छोटी रीच वाले बहुत सारे फोरम्स और चैनल्स लाइक मिंट एंड ऑल, तो उन तक हमारी आवाज को जोर जोर से मतलब विल हैव टू ब्लो आवर ट्रम्पेट्स लाउड, ताकि मेनस्ट्रीम में नहीं तो छोटे छोटे सब मेनस्ट्रीम अगर 10 चैनल हैं तो हम 1000 छोटे छोटे को मिलके ऐसे रीच बनाएं, विच वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट, वी आर ट्राइंग आवर लेवल बेस्ट। तो उसके लिए मीडियम्स ये जैसे सत्याग्रह ग्रुप, ये फोरम होगा और भी एक फोरम होगा, इसके बाद 8 से 9 आई बी सॉरी अब मुझे 5 मिनट पहले लीव करना पड़ेगा, और आई गेस हम लोग कंक्लूड कर चुके होंगे, तो हमारे पास यही रास्ता है
we are trying to reach out to forums and those independent parallel media जो हमारी बात को support कर रहे हैं या जो हमें platforms दे रहे हैं जैसे आप लोगों ने हमें दिया तो हमें इसी help की उम्मीद है नहीं तो हमारी सुनने के लिए तो कोई हमारी बात कहने के लिए तो media है ही नहीं अंकित आपका question था thank you हाँ जी सुमित जी मेरा question ये media के related ही question है like is it right to say कि every media house is working for the TRP advertisement के लिए like हर एक media house की एक fixed audience है if I talk about right wing media house or left wing media house तो fixed audience है and कहीं ना कहीं वो content ऐसा वो देते हैं कि एक particular thought को वो promote करते हैं तो is it right to say कि वो TRP के लिए ये सब कर रहे हैं देखिए मीडिया हाउस की जब भी हम बात करते हैं तो मीडिया में कोई बी इट प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक दो चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं उसमें एक होता है एडिटोरियल पॉलिसी और दूसरा होता है स्टाइल बुक राइट तो एडिटोरियल पॉलिसी हमेशा उस बिजनेस हाउस की होती है जिसका वो चैनल ओन करता है ना वो किसी ना किसी कॉर्पोरेट को उसकी रेटिंग और दूसरा है स्टाइल बुक आप किस तरीके से खबर वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है पिछले कुछ सालों में हम देख रहे हैं अगर आप इससे 6 साल पीछे जाएंगे तो ये एंटरटेनमेंट चैनल्स और न्यूज चैनल्स में एक फर्क हुआ करता था अभी लग रहा है कि न्यूज चैनल में बहुत से ऐसे चैनल्स हैं न्यूज चैनल पे खबर को एंटरटेनिंग तरीके से पेश किया जा रहा है आई सी रिपोर्टर्स सीनियर जर्नलिस्ट थंपिंग द टेबल्स एंड क्राइंग लाउड एंड एक्टिंग जैसे कोई एक्टर स्टैंड अप कॉमेडियंस की तरह भी कर रहे हैं कुछ लोग तो ये प्रेस एथिक्स जैसे आई हैव डन माय मास्टर्स इन मास कॉम तो उसमें प्रेस एथिक्स भी पढ़ाया जाता है दिस इज नॉट प्रेस एथिक्स आप किसी की भी पार्टी आप कोई जिसको हमारे यहाँ कहते हैं आप तेर पार्टी नहीं लगने चाहिए आप बीच में बैलेंस रह के एक चीज से तस्वीर दिखाओ तो न्यूज शुड बी लाइक अ फोटोग्राफर ने फोटो खींच के आपको दी है आप उसके ओपिनियन आप देखने वाला बनाए लेकिन यहाँ पे तो ओपिनियन मेकर्स और न्यूज जर्नलिस्ट में कोई फर्क होता है आज मीडिया में बहुत से जिन जिन चैनल्स की हम बात कर रहे हैं वो इन्फ्लुएंसर्स कहते हैं उसको जर्नलिस्ट नहीं कहते तो रेटिंग के लिए तो काम करते हैं क्योंकि रेटिंग क्या होता है एक चैनल की रेटिंग आती है उसको मार्केटिंग वाला दिखाता है कि देखिए 6 से 8 बजे तक PSCHP मार्केट होती है पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ हिमाचल प्रदेश इस मार्केट में 8 से 9 बजे तक हमारा चैनल पूरी रेटिंग में हमारे 30% लोग हमारा चैनल देखते हैं तो हमें एडवर्टीजमेंट इतने पैसे का आप देंगे तो फायदे में रहेगा तो ये तो बिजनेस ही है तो लेकिन बिजनेस में कुछ एथिक्स तो होने चाहिए ना आप खबर की गुणवत्ता टाइमलीनेस क्विक रिपोर्टिंग ऐसी चीजों से करिए आप इन्फ्लुएंस कर करके वो दैट इज नॉट राइट मैंने आपके आपके सवाल का जवाब दे सका मैं या नहीं हाँ दे दिया इसका एक और क्वेश्चन आया है आई नो किसी एक ने भी हैंड रेज किया हुआ है तो मैं बस दो आई एम सॉरी रियलमी 7 बट एक क्वेश्चन पूछ के आप ले सकते हैं My question is कि okay आप कि ठीक है मेरी particular ideology है तो why मतलब why it is so कि मुझे particular media house ही पसंद है सुनना why not कि मैं दूसरे media house या दूसरे ideology की तरफ जाता हूँ तो ये question थोड़ा human nature के ऊपर है and I think it is relevant because somehow if you want to communicate to the people who are listening to Gaudi Media who are believing कि ठीक है ये protest कहीं ना कहीं motivated है या political motivated है तो उनको कम्युनिकेट करने के लिए हमें वो समझना पड़ेगा उनकी आइडियोलॉजी को कि व्हाई दे आर पर्टिकुलरली फेवरिंग पर्टिकुलर आइडियोलॉजी एंड उसको कैसे हम ब्रेक कर सकते हैं देखिए आइडियोलॉजी हर आदमी की होती है और वो सबकी होने का सबको एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है और ह्यूमन बिहेवियर है मेरी कोई ना कोई आइडियोलॉजी तो किसी ना किसी की होगी ना ऐसा तो नहीं हो सकता कि कोई भी आइडियोलॉजी नहीं है तो जो राइट लेफ्ट सेंटर और ये सब अलग चीजें होती हैं One can be religious and one can be non-believer. तो दोनों में से एक तो होगा, है ना? Theist or atheist की तरह की बात है. तो वो ideology होगी, लेकिन surprisingly एक पूरा एक lobby same ideology किस कैसे हो गई कि कुछ 5-6 channels की. उसमें एक common connection ये है कि shareholding आप stakeholders पे थोड़ी सी तफ्तीश करके देखें किस किस channel में किसका किसका कितना share है. और अगर किसान की बात है जब किसान ये कह रहा है कि ये हमारी हमें हमें कॉर्पोरेट हाउसेस
आपके लिए के खिलाफ लड़ रहे हैं, तो सभी कॉर्पोरेट हाउसेस के ही तो चैनल्स होंगे ना, दे आर बिजनेस ओनर्स। तो आइडियोलॉजी सबकी होती है, जैसे आप प्रिंट में देखेंगे तो आप नेशनल हेराल्ड, किसी को नेशनल हेराल्ड अच्छा लगेगा, किसी को हिंदू अच्छा लगेगा, किसी को टाइम्स अच्छा लगेगा, किसी को एचटी अच्छा लगेगा, किसी को वो, लेकिन वो आइडियोलॉजी अखबार में होती है एडिटोरियल पेज में, जिसको ओपिनियन पेज कहा जाता है। उसकी खबरों की रिपोर्टिंग तो प्लेन एंड सिंपल होगी ना, ये खबर हुई है। डिस्कशन फोरम्स जो जहाँ पे जिस फोरम में वो लोग डिबेट डिस्कशन करते हैं, वहाँ आइडियोलॉजी कैन कम, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, होनी भी चाहिए। लेकिन आपकी न्यूज में आइडियोलॉजी नहीं होना चाहिए ना, रिपोर्टिंग तो प्लेन एंड सिंपल होना चाहिए कि ये हो रहा है भाई, ये देखो आज बारिश हुई या नहीं हुई, तो बारिश की क्या वजह रही, आज आसमान में किसानों की वजह से आसमान में बारिश हो, ये कोई खबर नहीं। सो मैं आई गेस आपका सवाल हो गया। फिर फैक्ट्स कैसे प्रेजेंट कर सकते हैं कि गवर्नमेंट को गाइडलाइंस है कि आइडियोलॉजी को वो रिस्ट्रिक्ट करे मीडिया पे, तभी फैक्ट्स तो अभी सामने आएंगे ना, जब आइडियोलॉजी को आप रोक सकेंगे। देखिए मीडिया बी ओपन टू ऑल ओपिनियंस। अब डिबेट हम जैसे किसान यूनियंस हैव रिपीटेडली सेड कि अगर ये बिल इतने ही सही हैं तो आप लाइव डिबेट करवा लीजिए, एक जो जो गवर्नमेंट नहीं करना चाह रही है इसका मतलब गवर्नमेंट के पास एक झूठ है। लाइव डिबेट अगर उनके पास इतना पॉइंट है तो आप देखिए, एक साइड न्यूज तो चल रही है, किसान कोई सही कह रहा है, कोई कह रहा है किसान ज्यादा कह रहे हैं, किसान गलत है, तो किसान यूनियंस को आप चैनल पे डिबेट क्यों नहीं करते हैं? आप डिबेट पे बुलाइए ना। तो आइडियोलॉजी मेरा मतलब है फैक्चुअल, जो न्यूज बुलेटिन है वो प्लेन एंड सिंपल फैक्ट्स सामने रखे, जो उसमें डिबेट्स वाले शोज हैं उसमें आप अपनी आइडियोलॉजी एडिटोरियल पॉलिसी यूज कीजिए। तो जो एक सिंपल रूल होता है जर्नलिज्म का, ये थंब रूल है। तो इसके बाद अगर न्यूज भी एक न्यूज इज टारगेटेड टू इन्फ्लुएंस, न्यूज बुलेटिन, मैं डिबेट्स की बात ही नहीं कर रहा हूँ, न्यूज बुलेटिन भी अगर इन्फ्लुएंस कर रहे हैं तो दैट मीन्स दैट्स रॉन्ग प्रैक्टिस, दैट इज अगेंस्ट प्रेस एथिक्स, वो अनएथिकल है। लेकिन लॉ अगेन हमारे टॉपिक पे आ जाते हैं, लॉ तो डेमोक्रेसी में काम करते हैं, यहाँ पे डेमोक्रेसी का ही तो क्राइसिस है। लॉ तो अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कुछ दिन पहले कहा था कि प्रोटेस्टर्स को प्रोटेस्ट करने से नहीं रोका जा सकता है, राइट? और उसके कुछ दिन बाद शाहजहांपुर से धारूहेड़ा बढ़ते हुए हैवी शेलिंग, 200-300 टीयर गैस शेलिंग की जाती है, फायर की जाती है डायरेक्टली, जैसे गैलेक्सी ने बताया, हवा में नहीं छोड़ेंगे, सीधा हिट करने के लिए मारेंगे। तो लॉ तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, सुप्रीम कोर्ट की, इसका मतलब वो सुप्रीम कोर्ट की भी वायलेशन है ना। तो लॉ तो डेमोक्रेसी में हुआ करते भाई, जहां डेमोक्रेसी नहीं वहां क्या लॉ, जंगल राज है ना, जंगल में क्या लॉ होता है? तो Realme 7, अगर अगर आपके पास एक और क्वेश्चन हो तो हम एक पहले Realme 7 has risen, उसके बाद आपके सवाल पे आ जाते हैं। हाँ जी, राइट, वन बाय वन। Realme 7 had raised hand। हाँ जी, मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर मीडिया सारा कॉर्पोरेटाइज हो चुका है, सब कुछ वहाँ पे बिजनेस सेंस चल रही है, तो आप किसान क्यों नहीं बिजनेस क्यों करते? मीडिया के आप एडवर्टाइजिंग ही बंद कीजिए, मीडिया का बायकॉट कर दीजिए, जो एडवर्टाइज करेगा मीडिया का प्रोडक्ट, जो भी प्रोडक्ट मीडिया पे एडवर्टाइज होगा उसका किसान बायकॉट करता है, ये अवेयरनेस कीजिए। जी देखिए, किसान तो बायकॉट कर चुके हैं, वो देखिए जहाँ जितना जिनको गोदी मीडिया कहा जाता है, कॉम्प्रोमाइज्ड चैनल्स हैं, वो लोगों उतार के आते थे छुप छुपा के, और अब मेन उनके मेन रिपोर्टर्स तो आ नहीं रहे, और अब उनसे बात करना बंद कर दिया आपने, जगह पे है वो दिखा नहीं रहे, वो लोग बात ही नहीं करना चाहते। जी नहीं, मैं जो एडवर्टाइजमेंट मीडिया के ऊपर आती है, मैं उसकी जो जिससे कॉर्पोरेट हाउसेस ये पैसा कमाते हैं एडवर्टाइजमेंट से, तो उस एडवर्टाइजमेंट के ऊपर हमें अटैक करना चाहिए कि जो यहाँ पे बायकॉट, नहीं उसको बायकॉट करने का तरीका तो नहीं, क्या करेंगे हम लोग, चैनल देखना बंद कर देंगे, उससे क्या चैनल से क्या फर्क पड़ जाएगा? अपने ਬਾਈਕਆਊਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਹੁਣ ਜੀਓ ਦੇ ਫੋਨ ਹਰੇਕ ਕੋਲ ਸੀਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅੱਜ ਜੇ ਜੀਓ ਦੇ 1500 ਕਿੰਨੇ ਟਾਵਰ ਉੱਥੇ ਪੁੱਟੇ ਗਏ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਬਾਈਕਆਊਟ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਨਾ ਜੀ,
ਹੋਊਗਾ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਵਧੂਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਲੜਾਈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਆ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲੇ ਇੱਕ ਆਈ ਟੀ ਟੀਮ ਦੀ ਫੌਜ ਆ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲੇ ਹਰ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪ੍ਰਪੇਅਰਡ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੈਠੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਜੰਗਾਂ ਬਹੁਤ ਜਿੱਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਜੰਗਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਜਿੱਤਲੀਆਂ ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਜਿੱਤ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਲੜਾਈ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਆ ਜਿਹੜੇ ਐਸ ਐਸ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਯੋਧੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਕਦੇ ਹਾਰੇ ਨੀ ਗੇ ਸੋ ਸਭ ਕੁਛ ਹੋਊਗਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗੂਗਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਈਕਾਟ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬਾਈਕਾਟ ਵੀ ਹੋਊਗੀ ਸੀ this protest has evolved ye generate nahi hua agar aap farmers protest ki history pe jate hain to rajasthan ke farmer protest jahan tak meri history mein jankari 1897 se hasan khan mewati ek farmer leader hue hain 1990s early 19s mein pagdi samal jatta lehar chacha ji singh ji se shuru hota hai then we have an example of Birsa Munda farmer protest jo isse bhi so farmer protest ki apni ek history hai jisme step by step aage badhe pehle ek jagirdar feudal lords se zameen free karwai gayi to ye protest chalte aa rahe hain jaise jaise protest aage badhte hain wo protest apne rights mangne ke tareeke naye jaise zarurat padti hai waise wo tareeke farmer seekhte ja raha hai ये आपका सजेशन आया तो हम इसको प्रोटेस्ट करने का तरीका देखते हैं क्या है बायकॉट तो चल ही रहा है हाउ इट बिकेम कि टॉप 10 रिचेस्ट में से एक दिन लिस्ट में से अंबानी ग्रुप निकल के 11वें पे आ गया तो ये बायकॉट से है और दिस इज डेमोक्रेटिक ये अनडेमोक्रेटिक नहीं है वी जस्ट बायकॉट और बायकॉट मूवमेंट की एक हिस्ट्री है गांधी जी ने भी एक बायकॉट मूवमेंट किया था उससे पहले नामधारी लहर में भी एक बायकॉट मूवमेंट है तो बायकॉट भी डेमोक्रेटिक प्रोटेस्ट का एक हिस्सा है और हम लोग भी कर रहे हैं एक मावी भाई आज भी तो अंबानी का बयान आया है कि साडा कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का कोई लेना देना नहीं का ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਅਸਰੀ ਇੱਕ ਆਪ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਜੇ ਉਹ ਮੋਬਾਈਲ ਟਾਵਰ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਗਏ ਅਗਰ ਉਹ ਮੋਬਾਈਲ ਟਾਵਰ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਗਏ ਤਭੀ ਤੋਂ ਅੰਬਾਨੀ ਕੋ ਇਹ ਬਿਆਨ ਦੇਣਾ ਪੜਨਾ ਵੀ ਕੰਟਰੈਕਟ ਫਾਰਮਿੰਗ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ कुछ नुकसान हुआ एंड वेरी क्विकली किसान लीडर्स केम फॉरवर्ड टू स्पीक ऑन द स्टेजेस कि उनका अगर कोई उनके इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन काट रहा है तो ये नहीं करना है हमें दैट इज नॉट आवर वे यू जस्ट stay focused on porting the SIMs from Jio. That is real boycott. Right? So, Galaxy Up Affair, let us not digress from the main topic because I'm so sorry I will have to leave for another session on another group. So, Galaxy, je tusi continue kar sakde and if we stay focused on crisis of democracy and media's role, media da ki role hai. तो हम लोग इसमें जो पॉइंट रह गए हैं इस पे हम आगे कंटिन्यू करेंगे कल के सेशन में से भी कुछ पॉइंट अनआंसर्ड है तो कल एक हम दोनों सम अप कर सकते हैं विद कॉलिंग और यस्टरडेज की स्पीकर्स एज वेल और अभी कोई इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस अगर कोई अनआंसर्ड है तो सर लास्ट क्वेश्चन है जी क्लोजिंग आई होप सर आजकल स्मार्ट वर्ल्ड का जमाना है स्मार्ट वर्क करने लिए सारे कहते हैं है ना सो वी ऑल फील कि हाँ चलो इस प्रोग्रेस प्रोटेस्ट में थोड़ा आगे प्रोग्रेस करने लिए एडवांस करने लिए थोड़ा कैटलिस्ट बनाना किसी चीज नु अगर चाहिए तो माड़ी गल नहीं हैगी ਕੰਪੀਟ ਕਰਨਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਡਰੇਨਿੰਗ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੋਲੈਬੋਰੇਟ ਕਰਨਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਈਜ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਸੋ ਕੀ ਆਪਾਂ ਕਦੇ ਇਸ ਐਂਗਲ ਤੇ ਵੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਚਾਹੇ ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਇਹ ਵਾਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੀਡੀਆ ਹਾਊਸਿਸ ਨੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੀਡੀਆ ਹਾਊਸਿਸ ਨੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨੇ ਹੈਵ ਵੀ ਟਰਾਈਡ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਡੀਅੰਸ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਲਰੇਡੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੱਕੀ ਹੋਈ ਆਡੀਅੰਸ ਬੈਠੀ ਹੈ ਕੀ ਆਪਾਂ ਕਦੇ ਇੱਦਾਂ ਟਰਾਈ ਕੀਤਾ ਕਿ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੀਡੀਅਮ ਥਰੂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਆਡੀਅੰਸ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚਾਈਏ ਕੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਹ ਦਿੱਤਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਆਪਣੇ ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅੱਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਟ੍ਰੈਟੇਜਿਕ
ਵੇ ਨਾਲ ਇਸ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਵੀ ਆਈ ਹੈ ਬਿਕਾਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਆਡੀਅנס ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮਿਸਲੀਡ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਪ੍ਰਭਨੂਰ ਦੇ ਡੋਨਟ ਲੈਟ ਅਸ ਇਨ ਦਾ ਚੈਨਲਸ ਵੀ ਆਰ ਟਾਕਿੰਗ ਦੈਟ ਮੀਡੀਆ ਇਸ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਦੈਟ ਇਸ ਕਲੀਅਰ ਐਂਡ ਸਿੰਪਲ ਐਸ ਕਲੀਅਰ ਐਸ ਦੈਟ ਬਟ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਲੈਬੋਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਹਨਾ वो उस कोलैबोरेशन के लिए हम अपनी तरफ से जितना हमसे हो सकता है हम मेहनत कर रहे हैं हमारे पास छोटे छोटे मीडियम्स हैं लाइक ट्रॉली टाइम्स है हमारे पास ऑलराइट देन गुड न्यूज फॉर अस कि एक किसान ट्रॉली टाइम्स नाम से भी एक पेपर आ गया है एक मोर्चा नाम से भी पेपर आ गया तो देयर मल्टीपल वॉइसेस नाउ एंड उसने ध्यान अट्रैक्ट किया है मीडिया का और उसके थ्रू पैरेलल इंडिपेंडेंट मीडिया जो डिजिटल हैं अगेन जो हमने बात कही आप कोलैबोरेशन की बात है हम वी आर ट्राइंग टू कोलैबोरेट ऑल दोस कि हम वो 10 चैनल अगर हमारी बात नहीं आगे पहुंचा रहे हैं तो हम 1000 छोटे छोटे पॉइंट्स से कोलैबोरेशन करने की कोशिश करें ताकि हमारी बात की रीच अगर उतनी नहीं तो उससे 50% 60% 70% ही पहुंच जाए एंड नेशन इज नाउ हियरिंग टू इट पब्लिक ओपिनियन बना है And we are happy. अभी तक सब positive जा रहा है. Public opinion तो बना है. That's why we are definitely discussing it here. Yeah. I'm sure, sir, it will go ahead and the same vibe. Several farmers associations from different countries in Asia and the Pacific region with express solidarity on 8th January 7 p.m. So see. This is the good news written in. This is the impact. Jo chat mein, it's written by from spi.org.in. To ye impact to dikhai de raha hai, and that's so encouraging. So any questions? From any, yeah, I think Surmeet ji, आपका time हो रहा है आपको the public the but we cannot leave it if any question is unanswered. Can you guys? We'll take it. Continue any question. We'll ask the guests to post their questions on the chat box, and then we can organize one session where we can discuss all the questions. अगर इसको कहीं भी आप अगर रिकॉर्डिंग सोशल मीडिया पे या कहीं पे जहां भी एक प्लेटफॉर्म पे होगा वी विल ट्राई टू मी एंड गैलेक्सी एंड यू एंड हर्लीन एंड सिमरन वी विल ट्राई टू आंसर दोस क्वेश्चंस वी विल ट्राई टू आंसर एंड लेटर ऑन एज वेल अगर कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच गया है तो हां जी थैंक यू सो मच गाइस सो कैन वी टेक अ लीव नाउ हाँ जी आई थिंक यू ऑल अलाउ अस यस वी विल जॉइन यू आल्सो या थैंक यू फॉर जॉइनिंग सुनवी जी इट्स वेरी इंफॉर्मेटिव सेशन थैंक यू फॉर लेटिंग अस स्पीक थ्रू योर प्लेटफॉर्म थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच दैट्स अ ग्रेट सपोर्ट फॉर एजुकेटिंग हां मैं बस कंक्लूड कर देता हूं लास्ट में कि बेसिकली टुडे वी डिस्कस्ड अबाउट द मीडिया एंड इट्स इंपैक्ट ऑन ऑल ऑफ अस कि मीडिया को फोर्थ पिलर कहा जाता है डेमोक्रेसी का एंड कहीं ना कहीं वो पिलर थोड़ा ब्रेक क्रैक आना स्टार्ट हो गया उसमें बिकॉज ऑफ सेल्फ इंटरेस्ट उसकी वजह से क्या हुआ कि जो हमारा देश है प्रेजेंटली वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड हो गया है एक राइट विंग मीडिया बन चुका है एक लेफ्ट लेफ्ट वाले लोग बन चुके हैं वो पर्टिकुलर आइडियोलॉजी को ही वो परोस रहे हैं अपनी ऑडियंस के लिए इससे कहीं ना कहीं हमारे जो फैक्ट्स हैं जो ट्रू इन्फॉर्मेशन है वो कहीं ना कहीं हमसे दूर जाती जा रही है एंड ऊपर से व्हाट्सएप आ चुका है फेसबुक आ चुका है हमारा अटेंशन स्पैन बहुत कम हो चुका है तो हमें जो एक मिनट दो मिनट में हमें हेडलाइंस या जिसको बेट क्लिक्स बोलते हैं हम उसको पढ़ के ही वो उसको ट्रू इन्फॉर्मेशन मान लेते हैं जो कहीं ना कहीं गलत है एंड उसकी वजह से हमारा देश पोलराइज हो रहा है ब्रेक हो रहा है सेकुलरिज्म खतरे में डेमोक्रेसी खतरे में जिसे हम कहते हैं तो आई वुड से कि किसी भी कोई भी इशू को जाने बिना एक पॉइंट ऑफ व्यू बनाना कहीं ना कहीं गलत है एंड जब हम एक पॉइंट व्यू मान लेते हैं तो अपने ईगो सेटिस्फाई करने के लिए थोड़ा झूठ भी बोल देते हैं तो कहीं ना कहीं ये बहुत ही डेंजरस चीज है डेमोक्रेसी के लिए एंड विदाउट एनी कंप्लीट इंफॉर्मेशन वी शुड नॉट स्टिक टू एनी पॉइंट वी शुड बेसिकली हर चीज को तोल के उसको जान के तभी अपना पॉइंट ऑफ व्यू बनाना चाहिए एंड इसके बाद ये सेशन मैं कंक्लूड करता हूँ बट
इसके साथ ही हमारे साथ ओंकार तेजे जी हैं, एंड उन्होंने कल बहुत ही हमें कविता सुनाई थी, बट आई थिंक मोस्ट ऑफ द गेस्ट हैव लेफ्ट बाय दैट पॉइंट ऑफ टाइम, सो आई रिक्वेस्ट ओंकार जी टू प्लीज अगेन वो अपनी पोइम को हमें सुनाए। जी सर, सत श्री अकाल जी सारयां नूं। सत श्री अकाल सर, मैं कुछ लाइनां लिखियां ने ना जो आपां, हेलो ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬਾਈ ਜੀ, ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੀ ਕਵਿਤਾ ਸੁਣਨ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਨਾ ਚਾਰ ਨਾਲ ਰੁਕਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸੈਸ਼ਨ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨਾ ਜੀ, ਉਹਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਸਰ ਚਲੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲੱਗਿਆ। ਜੋਸ਼ ਭਰੋ ਕਵਿਤਾ ਸੁਣਾ ਕੇ। ਇਹ ਜੋਸ਼ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਲੜਾਈ ਹੈ ਆਪਣੀ ਹੈ ਨਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਰੋਟੀ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਆਪਣੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਇਹ, ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਵਰਗੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਨੀ ਵੀ ਜਿਹਦੀ ਰੋਟੀ ਦੀ ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਜੀ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਮੇਰਾ ਸੈਸ਼ਨ ਦੂਜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੀ ਕਵਿਤਾ ਸੁਣਨ ਦੇ ਲਈ ਰੁਕਿਆ। ਫੋਕੇ ਲਾਰੇ ਪੱਲੇ ਕੁਝ ਵੀ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਵਜ਼ੀਰਾਂ, ਵਿੱਚ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਆਜੋ ਸਾਰੇ ਕਰਕੇ ਕਾਇਮ ਜ਼ਮੀਰਾਂ, ਬਣ ਗਏ ਜਦੋਂ ਕਾਨੂੰਨ ਨਾ ਮਿੱਤਰੋ, ਪੱਲੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਨਾਲ ਗਦਾਰੀ, ਘਰਾਂ ਚ ਚੁੱਪ ਕਰ ਬਹਿਣਾ, ਘਰਾਂ ਚ ਚੁੱਪ ਕਰ ਬਹਿਣਾ। ਗੁਰੂਆਂ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਰ ਕਿਸੇ ਤੇ ਕਰਨਾ, ਚੱਕਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਅੱਤ ਵਾਲੀ ਫਿਰ ਛੱਡ ਦੇ ਵੋ ਤੋਂ ਡਰਨਾ, ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਨਾ ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਮਾੜਾ ਸਹਿਣਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਨਾਲ ਗਦਾਰੀ, ਘਰਾਂ ਚ ਚੁੱਪ ਕਰ ਬਹਿਣਾ, ਘਰਾਂ ਚ ਚੁੱਪ ਕਰ ਬਹਿਣਾ। ਕਰਦੇ ਆ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਾਥ ਕਿਸਾਨ ਦਾ ਦਿੱਤਾ, ਨਾਲ ਕਿਸਾਨੀ ਚੱਲਣਾ ਮਿੱਤਰੋ ਹਰ ਇੱਕ ਇੱਥੇ ਕਿੱਤਾ, ਅਣਖਾਂ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਕਾਇਮ ਰੱਖੋ ਇਹਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਾਲਾ ਗਹਿਣਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਨਾਲ ਗਦਾਰੀ, ਘਰਾਂ ਚ ਚੁੱਪ ਕਰ ਬਹਿਣਾ, ਘਰਾਂ ਚ ਚੁੱਪ ਕਰ ਬਹਿਣਾ। ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਆ ਗਈ ਵਿੱਚ ਮੈਦਾਨ ਜਵਾਨੀ, ਜਾਣੀ ਨਹੀਂ ਅਜਾਈ ਮਿੱਤਰੋ ਬਾਪੂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ, ਔਖਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਭੋਰਾ ਵੀ ਹੁਣ ਵਾਰ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸਹਿਣਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਨਾਲ ਗਦਾਰੀ, ਘਰਾਂ ਚ ਚੁੱਪ ਕਰ ਬਹਿਣਾ, ਘਰਾਂ ਚ ਚੁੱਪ ਕਰ ਬਹਿਣਾ। ਤੇ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਨੇ ਜੋ ਗਦਾਰ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਧਰਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਣਾ ਗੋਦੀ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਵੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੀ। ਕਈ ਗਦਾਰ ਵੀ ਧਰਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਯਾਰੋ ਹੋਵਣਗੇ, ਇੱਧਰੋਂ ਸੁਣ ਕੇ ਗੱਲ ਮਿੱਤਰੋ ਕੰਨ ਦੂਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੋਵਣਗੇ, ਮਿਸ਼ਨ ਫੇਲ ਲਈ ਜ਼ੋਰ ਲਾਉਣਗੇ, ਮਿਸ਼ਨ ਫੇਲ ਲਈ ਜ਼ੋਰ ਲਾਉਣਗੇ। ਤੇ ਜੇ ਵਰਤ ਲਿਓ ਹੁਸ਼ਿਆਰੀ, ਜਿੱਤ ਹੋਵੇਗੀ ਪੱਕੀ ਮਿੱਤਰੋ, ਬਸ ਜੰਗ ਰੱਖਿਓ ਯਾਰੀ, ਬਸ ਜੰਗ ਰੱਖਿਓ ਯਾਰੀ, ਇਹ ਜੰਗ ਰੱਖਿਓ ਯਾਰੀ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਫੇਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਰ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਜੋ ਆਪਣੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਹਨਾ ਉਹਨਾਂ ਲਈ, 70 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆਪਾਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਗਲੀਆਂ ਨਾਲੀਆਂ ਪੱਕੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਵੀ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਜੀ। ਗੋਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕੱਢਿਆ ਸੀ ਕਾਲੇ ਜੜੀ ਬਹਿ ਗਏ, ਤੇਰੇ ਸੁਪਨੇ ਭਗਤ ਸਿਆਂ ਵਿੱਚੇ ਸਾਰੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਤੇਰੇ ਜਾਣ ਪਿੱਛੋਂ ਵੇਖ ਕੀਤੀਆਂ ਤਰੱਕੀਆਂ, 70 ਸਾਲਾਂ ਚ ਹੋਈਆਂ ਗਲੀਆਂ ਹੀ ਪੱਕੀਆਂ, ਅੰਨਦਾਤਿਆਂ ਨੂੰ ਰੋਲ ਦਿੱਤਾ ਵੇਖ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ, ਲੁੱਟ ਲਿਆ ਦੇਸ਼ ਧੋਖੇਬਾਜ਼ ਤੇ ਗਦਾਰਾਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਭਜਾਉਣ ਲਈ ਤੂੰ ਦਿੱਤੀ ਕੁਰਬਾਨੀ, ਅੱਜ ਉਹੀ ਗੋਰੇ ਸਾਂਭੀ ਬੈਠੇ ਤੇਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜਵਾਨੀ, ਉਹੀ ਗੋਰੇ ਸਾਂਭੀ ਬੈਠੇ ਤੇਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜਵਾਨੀ। ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਜਵਾਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ, ਦੇਖੋ ਇੱਥੋਂ ਸਿਸਟਮ ਤੋਂ ਅੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਬਹੁਤ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਫਿਰ ਵੀ ਕੋਰੋਨਾ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਵਿੱਚੇ ਸੀਗੇ, ਮੀਡੀਆ ਨੇ ਵੀ ਬੜਾ ਰੋਲ ਨਿਭਾਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਦੇਸੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ ਕਿਹਾ ਜੀ ਵੀ ਉਹ ਕੋਰੋਨਾ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰਦੇਸੀ ਵੀਰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਦਰਦ ਸਮੋ ਕੇ ਅੱਜ ਵੀ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਖੜੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇਣ ਲਈ, ਤੇ ਅੱਗੇ ਲਈ ਵੀ ਉਮੀਦ ਕਰਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਤੇ ਖਰਾ ਉਤਰਦਾ ਰਹਾਂਗਾ ਜੀ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਥੈਂਕ ਯੂ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਓਂਕਾਰ ਜੀ। ਸੋ ਇਸੀ ਕੇ ਸਾਥ ਅਬ ਹਮ ਵੀ ਆਰ ਰਨਿੰਗ ਆਊਟ ਆਫ ਟਾਈਮ ਆਲਸੋ, ਐਂਡ ਹਮਾਰਾ ਨੈਕਸਟ ਸੈਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਥਾ ਪਬਲਿਕ ਮੇਂ, ਜੋ ਜਿਸ ਮੇਂ ਸੁਰਮੀਤ ਜੀ ਔਰ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਗਏ ਹੈ, ਤੋ ਇਫ ਐਨੀਵਨ ਵਾਂਟਸ ਟੂ ਗੋ ਐਂਡ ਲਿਸਨ ਦੈਨ ਦੇ ਕੈਨ ਜੁਆਇਨ, ਐਂਡ ਮੈਂ ਸਭੀ ਕਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਵੋ ਸੈਸ਼ਨ ਪੇ ਆਏ, ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਵਕਤ ਦੀਆ ਐਂਡ ਆਪਣੇ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਰੱਖੇ, ਤੋ ਹਮ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਇਸੀ ਟਾਈਮ ਪੇ ਮਿਲੇਂਗੇ 7 ਵਜੇ, ਐਂਡ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਕੁਸ਼ਚਨ ਵਗੈਰਾ ਹੈ ਤੋ ਪਹਿਲੇ ਵੋ ਗਰੁੱਪ ਮੇਂ ਵਟਸਐਪ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਉਸ ਮੇਂ ਪੋਸਟ ਕਰ ਸਕਤਾ ਹੈ, ਹਮ ਈਮੇਲ ਭੇਜਤੇ ਹੈ ਕੰਟੀਨਿਊਸਲੀ, ਉਸ ਮੇਂ ਪੋਸਟ ਕਰ ਸਕਤਾ ਹੈ ਤਾਂਕਿ ਹਮ ਉਨ ਕੁਸ਼ਚਨਸ ਕੇ ਲੀਏ ਰੈਲੇਵੈਂਟ ਸਪੀਕਰਸ ਬੁਲਾ ਸਕੇ ਔਰ ਉਨ ਕੁਸ਼ਚਨਸ ਕੋ ਹਮ ਲੈ ਸਕੇ। And I think Bobby ji ne group mein ek link post kiya chat box mein, so if anyone wants to go to their session and ask some more questions, they can join the session. So thank you, thank you everyone.